हेलो फ्रेंड्स, आप ये जो पेड़ देख रहे हैं ये सेंहुड़ का पौधा है। ये बहुत ही गुणकारी है, इसके बहुत सारे गुण हैं और छोटे बच्चों में तो सर्दी खांसी जुकाम में ये बहुत ही फ़ायदा करता है। अगर आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं है तो आप लोग एक बार ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। इसको थोड़ा सा गैस पर सेक कर इसका रस निकाल कर आप बच्चों को पिला भी सकते हैं और सरसों के तेल में इसे पकाकर, इस पत्ते को पकाकर उसमें से मालिश करिए तो बहुत ज़्यादा असर करता है। ये बहुत ही अच्छा होता है सेहत के लिए भी। इसको लोग सर्दी खांसी जुकाम में प्रयोग करते हैं।